हे गाइस, वेलकम बैक। कैसे आप सभी लोग। और अभी मैं हूँ घर पे गाइस, और ये वीडियो बनाने के लिए खुशखबरी है गाइस। मैं कल से काम पे जाने वाला हूँ और इसीलिए मैंने ये वीडियो डाला है। कल से आपको मेरे गाड़ी पे ट्रैवलिंग या मैं जो काम कर रहा हूँ वो आपको सबको दिखाना पड़ेगा, इसलिए मैं आपको आगे से नोटिस दे रहा हूँ, क्योंकि कल से बहुत अच्छी वीडियो आने वाले हैं। और जहाँ जहाँ जाने वाला हूँ मैं, जिस जगह काम कर रहा हूँ गाइस, उसके लिए लाइक सब्सक्राइब कर देना। और आपने वो गेमिंग PC 90 दिन में लेना है गाइस। ऐसे सपोर्ट दिखाते रहना। बाय।